टीवीएस पेंटॉर्क, इसका वन वे क्लच देखिए कितना सेफ तरीके से दिया हुआ है। ये इसका वन वे बाल्स और गियर है और इसकी सेल्फ व्हील जो मैग्नेट के अंदर आती है, और ये जो है ये सेल्फ की व्हील है ऊपर की जो स्टार्टर से आती है। इसका जो है कनेक्टिंग साउंड सेम जैसे कनेक्टिंग साउंड आता है उस तरह से इंजन में साउंड आ रहा था, तो हमने देखा तो इसका नट जो है लूज़ था, तो अभी इसको टाइट कर दिया है। हमने इसको कनेक्टिंग के लिए खोला लेकिन कनेक्टिंग तो नहीं कर पाए। कनेक्टिंग अच्छा था तो इसलिए नया बोर्ड डाल के स्मोक की लाइट सी इसका वाल करके पूरा इंजन असेंबल कर दिया है। तो मुझे कमेंट में ये बताइए ज़रूर कि ये वन वे क्लच इधर दिया हुआ है ये कितना सही है, या फिर इससे बेटर जगह हो सकती थी इसको देने के लिए।